जो बेडरूम है उसका इस्तेमाल, बेड का इस्तेमाल केवल सोने के लिए ही करें। बहुत से लोग बेड पे ही खाना खाते हैं, बेड पे ही पढ़ाई करते हैं, अपना काम करते हैं, फोन चलाते हैं, टीवी देखते हैं, जिससे कि आपके माइंड को सही सिग्नल नहीं मिल पाता है कि अभी सोने का समय है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि सोने के समय पे ही बेड पे जाएं और जो आपके और काम है वो दूसरे रूम में या फिर चेयर पे, टेबल पे करें। क्योंकि जब आप सोने के समय पे ही बेड पे जाते हैं तो आपके माइंड को सिग्नल मिलता है कि अभी स्लीपिंग टाइम है और आपको नींद अच्छी आती है और जल्दी भी आती है।